एक प्यारा सा हरा भरा जंगल था जहाँ हर सुबह सूरज की सुनहरी किरणें पेड़ों के बीच से झांकती थीं और पक्षियों की मीठी आवाज से पूरा वातावरण गूंज उठता था। उसी जंगल में एक छोटी प्यारी और मेहनती चिड़िया रहती थी जिसका नाम था मिट्ठू। मिट्ठू रोज सुबह जल्दी उठती, आसमान में उड़ती और पूरे दिन मेहनत करके दाने इकट्ठा करती थी। वो हमेशा गुनगुनाती रहती थी, चू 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 मैं मेहनती हूँ, और अपने घोंसले को भरने में लगी रहती थी। उसी जंगल में कालू नाम का एक बंदर भी रहता था जो बहुत शरारती और बेहद लालची था। कालू खुद मेहनत करने से बचता था और हमेशा मौका ढूंढता था कि कैसे दूसरों का खाना छीन कर खा जाए। एक दिन उसकी नज़र मिट्ठू पर पड़ी जो अपने घोंसले में मेहनत से दाने जमा कर रही थी। ये देखकर कालू के मन में लालच आ गया और उसने सोचा कि अगर ये सारे दाने उसे मिल जाएं तो उसे कभी मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगले दिन जब मिट्ठू दाने लेने बाहर गई तो कालू चुपके से उसके घोंसले में घुस गया और सारे दाने खा गया। जब मिट्ठू वापस आई तो उसने अपना घोंसला खाली पाया। ये देखकर वो बहुत दुखी हुई और रोने लगी, लेकिन उसने हार नहीं मानी। अगले दिन उसने फिर से मेहनत शुरू की और दाने इकट्ठे किए, लेकिन कालू फिर आया और फिर से सब खा गया। अब मिट्ठू को समझ आ गया कि कोई उसका खाना चुरा रहा है। मिट्ठू ने इस बार हार मानने के बजाय एक चालाक योजना बनाई। उसने कुछ दानों में तीखी मिर्च मिला दी और खुद पेड़ों के पीछे छुपकर बैठ गई। जैसे ही कालू आया उसने बिना सोचे समझे जल्दी जल्दी दाने खाने शुरू कर दिए। अचानक उसका मुंह जलने लगा और वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, आ पानी पानी। वो इधर उधर भागने लगा और उसकी हालत देखने लायक थी। तभी मिट्ठू बाहर आई और हंसते हुए बोली, दूसरों की मेहनत का फल हमेशा मीठा नहीं होता। कालू को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने शर्मिंदा होकर मिट्ठू से माफ़ी मांगी और वादा किया कि अब वो कभी चोरी नहीं करेगा और खुद मेहनत करेगा। मिट्ठू ने उसे माफ़ कर दिया और उस दिन के बाद दोनों मिलकर मेहनत करने लगे। धीरे धीरे वे अच्छे दोस्त बन गए और खुशी खुशी रहने लगे।